नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं डॉक्सीसेप कैप्सूल के बारे में। ये डॉक्सीसेप कैप्सूल क्या है, कब और क्यों दिया जाता है, इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है वो भी हम बताएंगे। इसका डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, सब बताएंगे दोस्तों। तब तक मेरे चैनल पर बने रहें। तो दोस्तों, डॉक्सीसेप कैप्सूल एक एंटीबायोटिक दवा है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसका उपयोग खांसी, बुखार, निमोनिया, गोनोरिया, सिफिलिस, दांत से खून आना, मसूड़े से खून आना। इसका डोज है दोस्तों 1 कैप्सूल BD, यानी सुबह और शाम दिया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।